عاصم الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي الهاشمي القرشي المدني السيد البهية وسراج المزي نقطة دائرة الوجود صاحب المقام المحمود وصاحب الوقار وسكينة المدفون بأرض مدينة على عبد المؤيد والمصطفى الأمجد ورسول المصدق أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين المنتجبين الأكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وفرقانه المتين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون إن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. صلوات محمد. ارباب ایمان گزارش ہے کہ سورہ قل هو ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ قل هو الله احد کی تلاوت کر کے مرحومہ فاطمہ بھائی عبداللہ دام جی اور تمام مومن مومنات خاص طور ارواح حاضرین میرے والد میرا اساتذہ کی روح کو ایصال فرمائیں. بسم اللہ الرحمن. كذلك الله المؤمنين والمؤمنات والمسلمين بحق صلوات بر محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل ارباب ایمان خلاق کائنات پروردگار عالم کا ارشاد اکرامی ہے قرآن مجید میں اپنے حبیب صاحب معراج صاحب لولاک ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی و تشفی دیتے ہوئے اللہ آواز دے رہا ہے نون والقلم. اے نون قسم ہے قلم کی وما یسطرون اور جو وہ لکھتے ہیں تحریر کرتے ہیں ما انت بنعمت ربک بمجنون آپ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی بنیاد پر مجنون نہیں ہیں دیوانہ نہیں ہے آپ کا دماغ الیاذ باللہ خراب نہیں ہے
بلکہ ان لک لاجر غیر ممنون, آپ کے لیے ایسا اجر ہے جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باقی رہنے والا ہے, کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, آپ خلق عظیم پر فائز ہیں. میں عرض کر رہا تھا آپ کی خدمت میں, میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں اس آئے مبارکہ کے ذیل میں خلق اور اخلاق اور خلق محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موضوع پر چند مطالب سماعت فرما رہے ہیں. میں یہ عرض کر رہا تھا انسان کی ایک ظاہری صورت ہے اس کو خلق کہتے ہیں, اور ایک باطنی صورت ہے اس کو خلق کہتے ہیں. اخلاق اصلی نام ہے باطنی صورت کا, جو انسان کو خود بنانا ہے. ظاہری صورت تو اللہ بناتا ہے, لہذا اب باطنی صورت اگر بنانا ہے, اصلی صورت بنانا ہے, قلم آپ کا ہاتھ میں ہے, عقل کا قلم, اور کتاب آپ کا نفس ہے, آپ کی روح ہے. آپ اپنے نفس کو کیسی صورت دے سکتے ہیں؟ اس لیے اس کائنات میں بہت سی صورتیں ہیں. میں نے عرض کیا, اشاروں میں عرض کیا کہ درندے بھی ہیں, پرندے بھی ہیں, چرندے بھی ہیں, حیوان بھی ہیں, سب کی صورتیں ہیں. لیکن دنیا میں جو بھی چیز اللہ نے پیدا کی ہے انسان کے علاوہ, متوجہ رہیے, وہ وہی ہے جو ہے. بہرحال ایک جملہ ذرا اسی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے. یعنی اللہ نے جس چیز کو جو پیدا کیا وہ وہی ہے, اس کو نہ اپنے کو بنانا ہے نہ اپنے میں تبدیلی لانا ہے. چاہے وہ جمادات ہوں, پتھر پتھر ہے, ہزاروں برس سے ویسے ہی ہے جیسے ہے, یا نباتات ہیں, درخت ہے, ویسے اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے ویسے ہی ہیں, ویسے حیوانات ہیں, درندے چرندے پرندے یہ سب ہیں, وہ بھی ویسے ہی ہیں جیسے ہیں. لیکن یہ انسان ہے جس کو اللہ نے ایسی صلاحیت دی ہے کہ یہ تمام مخلوقات کی صورت اپنے اندر پیدا کر سکتا ہے. صلوات بھیجیے بر محمد والا. لہذا انسان کو انسان بنانا یہ انسان کی ذمہ داری ہے. چنانچہ میں یوں جو اس جملے کو یوں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ عزیزان گرامی, آپ دیکھیے دنیا میں جتنے بھی بیج بوئے جاتے ہیں اس میں سے وہی نکلے گا جو بیج بویا گیا. گندم کا بیج بویا گیا, گندم ہی نکلے گا. جو کا بیج بویا گیا, جو ہی نکلے گا. دھان کا بیج بویا گیا, دھان ہی نکلے گا. لیکن ایک بیج ایسا ہے جس میں اتنی صلاحیتیں اللہ نے رکھی ہیں کہ جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے, اتزعم انک جرم صغیر, اے انسان کیا تو اپنے کو چھوٹا سا جرسوما, چھوٹا سا مخلوق, دو ٹانک والا مخلوق اپنے کو تصور کرتا ہے؟ وَفِيكَ انْتَوَى الْعَالَمُ الْأَكْبَرُ, تیرے اندر پورا عالم اکبر پوشیدہ ہے. یعنی اس پوری کائنات کو, جو کچھ اس کائنات میں اگر اس کو سمیٹ لیجئے گا نا, ایک جگہ جمع کیجئے گا, اسی کا نام ہے انسان. اتنی صلاحیتیں ہیں انسان کے اندر, یہ کیا بن سکتا ہے, آپ کو بنا کیا سکتا ہے؟ مگر اس کی طرف توجہ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں حقیقت انسان دیکھنا ہے, انسان کی خلقت کس چیز سے ہوئی ہے, پھر انسان کی ذمہ داری کیا ہے. ایک صلوات بھیجیے بر محمد والے. تو اللہ کے کائنات پروردگار عالم نے قرآن پاک میں ایک سورہ نازل کیا ہے جس کا نام ہی سورہ انسان ہے. اس کو سورہ انسان بھی کہتے ہیں, اس کو سورہ دہر بھی کہتے ہیں, اس کو سورہ حل عطا بھی کہتے ہیں. ارشاد ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, حل عطا الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا. اے انسان, کیا انسان پر ایسا وقت نہیں آیا کہ انسان قابل ذکر تھا بھی نہیں, یعنی کہیں تھا ہی نہیں, آج ہے تھا نہیں مگر کل رہے گا نہیں. تو یہ خود انسان کے وجود کی, انسان کا وجود خود توحید کی دلیل ہے کہ کوئی نہ کوئی بنانے والا ہے, کوئی نہ کوئی پیدا کرنے والا ہے. وہ کون ہے؟
इरशाद होता है इन्हो खलकने इंसान, हमने इंसान को खलक किया, मिन नुतफतिन अमशाज, मिले जुले पानी से, क्यों नबतली, हम उसको आजमाना चाहते हैं, फजअलनाहु समीअन बसीरा, हमने उसको कुव्वत समाअत दे दी, हमने उसको कुव्वत बसारत दे दी। तो अज़ीज़ाने गिरामी आप तवज्जो फरमाएं कि कायनात में अगर कोई चीज बनाई जाती है, आप बनाते हैं कोई भी चीज, उसमें चार चीजें होती हैं, पहले बनाने वाला होता है, इसको कहते हैं इल्लत फाइली। मसलन आपको कोई चीज बनाना है, मसलन कि दरवाजा बनाना है, तो इसका बनाने वाला होना चाहिए, वह नजार है। फिर ये होता है कि बनाना क्या है, उसकी तस्वीर, उसका नक्शा पहले जहन में होता है, इन्हें दरवाजा बनाना है, कहीं संदूक ना बन जाए, कहीं खिड़की ना बन जाए, कहीं मिंबर ना बन जाए, कि दरवाजा बनाना है। तो फिर काहे से बनाना है, तो लकड़ी से बनाना है, लकड़ी मिला के बनाना है, और फिर काहे के लिए बनाया गया, इसलिए बनाया जाता है कि मकान में लगा दिया जाए ताकि लोग आए जाएं। इसी तरह इस मिंबर को देखिए, इसमें भी ये चार सूरतें हैं, यानी बनाने वाला, क्या बनाया, किस चीज से बनाया और क्यों बनाया। इसी आए मुबारक में खल्लाक कायनात परवरदिगार आलम ने इंसान की इन चारों इल्लतों को बयान किया। पहले फरमाता है इन्नो खलकना, हमने बनाया, हमने पैदा किया। अल्लाह अकबर, किसने पैदा किया? अल्लाह ने पैदा किया। क्या पैदा किया? इंसान, कुछ और नहीं, हैवान नहीं, चौपाया नहीं, दरिंदा नहीं, मुर्गी नहीं, नहीं, हमने इंसान को खलक किया। काहे से? बिन नुतफतिन अमशाज, मिले जुले पानी से, क्यों नबतली, हम उसका हम उसको आजमाना चाहते हैं, हम उसका इम्तिहान लेना चाहते हैं। इरशाद होता है इन्नो हदैनाहु सबील, हमने उसको रास्ते की हिदायत की, इम्मा शाकिर इम्मा कुफूरा, अब उसको इख्तियार है कि चाहे हमारा शुक्रगुजार बंदा रहे या हमारा इनकार करके हमसे दूर होता जाए। तो अज़ीज़ाने गिरामी इस आए मुबारक में इरशाद होता है हमने इंसान को खलक किया काहे से, मिन नुतफतिन अमशाज, मिले जुले पानी से। तो हमने क्या इसका तबरे, साइंटिस्ट हो, हुक्मा हो, उलमा हो, साइंसदान हो, सब कहते मिले जुले पानी ने माँ बाप के पानी से। जब माँ बाप का पानी मिल जाता है तो इंसान वजूद पाता है, लेकिन अगर इंसान माँ बाप से पानी से बनता है तो परिंदा काहे से बनता है, चरिंदा काहे से बनता है, चौपाए काहे से बनते हैं, इतनी सी मखलूकात है। आप देखिए अज़ीज़ाने गिरामी, एक मेवा अकेले नहीं बनता। अगर आपने देखा होगा जब बाग में वो फूल निकलते हैं, कलियां चटकती हैं, फूल खिलते हैं, तो बहुत से फूल गिर जाते हैं, हम कहते हैं जाया हो जाते हैं, ऐसा नहीं, बल्कि ये फूल ऐसे होते हैं कि अपनी पाएगाओं में मोहब्बत दूसरे फूल तक पहुंचा के उससे मोहब्बत की इद्दत का इजहार करके एक मेवे का वजूद बनाते हैं। यानी एक मेवा भी अकेले नहीं बनता, वहां भी मुजक्कर और मुअन्नस है, वहां भी मेल और फीमेल है। इसी तरह आप देखिए एक दरिंदे में, चरंदे में, वहां भी यही है, जब तक मुजक्कर मुअन्नस मिलेगा नहीं, मेल और फीमेल मिलेगा नहीं, कोई वजूद नहीं, तो इंसान ही क्यों बना इससे। तो मानना पड़ेगा अगर माँ बाप के पानी से बनता है, ये बदन बनता है, ये हाथ बनते हैं, ये पैर बनता है, ये सीना बनता है, ये जिगर बनता है, ये इंसान नहीं। इंसान का दुत्फ अमशाज क्या है? एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद, बलंदावा सलावत भेजें बर मोहम्मद। जजाकल्ला जजाकल्ला। तो अज़ीज़ाने गिरामी, नुत्फ़ अमशाज, हमने कहा दो पानी जब मिल जाते हैं, नहीं, अरबी में मशीश इस्तेमाल किया जाता है। गुज़श्ते ज़माने में आपने देखा होगा खुदावंद आलम
हम सबको सेहत व सलामती से रखे, इंशाल्लाह आपको सेहत व सलामती दे दे। जब आप हकीम के पास जाते थे, हकीम दो किस्म का नुस्खा लिखता था। एक होते थे मुफरदात, यानी अलग अलग चीजें, जैसे वो हुक्म बनाते हैं कोई दवाई, लेकिन जब बहुत सी चीजों को कूटा जाता है उसमें कुछ और मिलाया जाता है, फिर बनाया जाता है मुरक्कबात, उसको मुरक्कब कहते हैं। जैसे आपने देखा ये खमीर है, खमीर मरवारीद है, इसमें क्या क्या मिला हुआ, न जाने कितनी चीजें मिली हुई हैं। तो जो ये मुरक्कब होता है इसी को अरबी में मशीज कहते हैं। अलग अलग अगर है तो मुफरदात है, मशीज यानी वो चीज जिसमें बहुत सी सलाहियतें हैं। अब वो नुत्फे अमशाज क्या है जिससे इंसान को अल्लाह ने पैदा किया, तो हमारे मौला बाबुल इल्म अली मुर्तजा अलैहिस्सलाम का इरशाद है। फरमाते हैं हमारे मौला, आओ हम बता देंगे तुम्हें इंसान की हकीकत क्या है, इंसान किस चीज से खलक किया गया। तो अज़ीज़ान गिरामे, बस यही से हमारी सूरत बन जाएगी। फरमाते हैं इन्नल्लाह रक्कबल मलाइका अक्लन बिला शहवा। इस कायनात में तीन किस्म के मखलूकात हैं, तीन किस्म के मखलूकात। एक वो है जो इतना बुलंद है वो नीचे आ नहीं सकता, दूसरे वो हैं जो इतने पस्त हैं जो ऊपर जा नहीं सकते, बस वो बुलंदी पर हैं तो बुलंदी पर, उनमें बढ़ने की सलाहियत नहीं, नीचे आने की सलाहियत नहीं, घटने की सलाहियत नहीं। तवज्जो से सुनिएगा। और जो नीचे हैं वो नीचे ही हैं, उनमें उड़ने की सलाहियत नहीं, उनमें आगे बढ़ने की सलाहियत नहीं, मगर दरमियान में एक मखलूक है जिसमें कितनी सलाहियत है। तो फरमाते हमारे मौला इन्नल्लाह रक्कबल मलाइका, एक मखलूक है अल्लाह की मलाइका फरिश्ते, अल्लाह ने उनको अक्ल से पैदा किया, सिर्फ अक्ल है और कुछ नहीं, बस अक्ल महज है। जो सजदे में है कयामत तक सजदे में रहेगा, जो रुकू में है कयामत तक रुकू में रहेगा, जो तशहुद में है कयामत तक तशहुद में रहेगा, जो किसी हालत में है कयामत तक उसी हालत में रहेगा, वो अपनी हालत नहीं बदल सकता, नीचे नहीं आ सकता। यह है एक मखलूक। दूसरी मखलूक मौला फरमाते हैं वरकबल बहाइबा शहवतन बिला अक्लिन, और अल्लाह ने चौपाइयों को शहवतो गजब से पैदा किया। असली शहवत यहां लफ्ज आया है, तवज्जो फरमाइएगा। आज आज आपको जहमत दूंगा, इंशाल्लाह बुनियाद बन गई, नींव रखेंगे हम अब अखलाक की। एक सलावात भेजें बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। फरमाते हैं हमारे मौला अली सलातु वसलाम, कुछ मखलूकात ऐसे हैं बहाइम चौपाए, वो सिर्फ लज्जत सिर्फ शहवत, उसके अलावा नहीं, अकल नहीं है वहां, अकल नहीं, लिहाजा वो इतने नीचे हैं कि वो आगे बढ़ नहीं सकते, वो अपने तब्दीली नहीं ला सकते, जैसे हैं वैसे ही हैं। तो मलाइका इतने बुलंद नीचे आ नहीं सकते, चौपाए इतने पस्त ऊपर जा नहीं सकते। वरक्कब फी बनी आदम बिकिलतैहिमा, अल्लाह ने इंसान को इन दोनों पानियों से बनाया, इधर शहवत की खमीर है उधर अकल का पानी है। एक सलावात भेजे बर मोहम्मद, न बुलंदावा सलावात भेजे बर मोहम्मद। अकल की खमीर है, शहवत का पानी है, इंसान के अंदर दोनों चीजें हैं, शहवत भी है तवज्जो फरमाइए, अकल भी है। अब मौला फरमाते हैं फमान गलिबा अकलो शहवत, अगर इंसान ने अपनी सूरत बनाई उकलानी, अकल वाली सूरत बनाई, अकल के जरिए शहवत को कंट्रोल किया, कमजोर किया, फहुआ अफजल मिनल मलाइका, वो इतना बुलंद हो जाता है कि मलाइका भी वहां पहुंच नहीं सकता जहां इंसान पहुंचता है, उस मंजिल तक इंसान पहुंचता है कि जिब्रील खादिम है, मीकाइल खादिम है, इसराफिल खादिम है, मलाइका उसके पैर चूमते हैं, इतना बुलंद हो जाता है। मगर जब वो बातनी सूरत अकल से बनाता है, वह मन गलिब शहवत अकला,
और अगर उसने अकल को कमजोर कर दिया, शहवत की सूरत बनाई, लज्जत की सूरत बनाई, रात दिन बस सिर्फ लज्जतों में मुब्तला रहा, अकल से कोई काम नहीं लिया, फवा अशर मिनल बहायम, वो चौपाइयों से बदतर हो जाता है। तो अगर इंसान अपनी बातनी सूरत अकल के जरिए बनाएगा, किस मंजिल तक पहुंचेगा? अजीजाने गिरामी, मलाइका उसकी खिदमत करने के लिए तैयार हैं। इसीलिए मासूम ने फरमाया, अरे सिर्फ मासूम के बारे में न कहो। जब किसी अच्छे आदमी को आप कहते देखते हैं, कहते हैं अरे फरिश्ता जैसा है, माफ कीजिएगा, नेक इंसान को फरिश्ते से तशबीह देना इंसानियत की तवहीन है। इसलिए हमारे नबी ने फरमाया, हमारे मासूम ने फरमाया, क्या इन्नल मलाइका, मलाइका खुद्दामुना, हमारे खदमत गुजार हैं, सिर्फ मासूम इनके नहीं, वह खुद्दाम शियतना, और ये मलाइका हमारे शिया जिन्होंने अखलाक के जरिए अपनी सूरत इंसानियत बनाई है, उनके खदमत गुजार हैं। एक सलावत भेजे पर मोहम्मद। बहरहाल यहां पर आपको थोड़ा जहमत करना पड़ेगा, मैं भी जहमत कर रहा हूं, क्योंकि आगे बढ़ना है फलसफी एतबार से, जो अखलाक है ना उसको बस अर्ज करना चाहता हूं, फिर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आसान हो जाएगा हमारा मौजू आपके सुनने के लिए और मेरे बयान करने के लिए। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद वालम। तो कई चीजें आ गई, एक है अकल, एक है शहवत, मैंने उस अर्ज के मैं दर्ज दे रहा हूं, मगर शहवत के जैल में एक और चीज है। शहवत मिले ख्वाहिश, मसलन किसी को पानी पीने की ख्वाहिश, मकान बनाने की ख्वाहिश, औलाद परना पैदा करने की ख्वाहिश, मकाम की ख्वाहिश, कुर्सी की ख्वाहिश, बाकी चीजों की ख्वाहिश, कारोबार करने की ख्वाहिश, मगर इस ख्वाहिश के जैल में एक और चीज है, वो ये है, मसलन मैंने आपसे कहा चाय पिलाइए, या मैंने आपसे कहा आज हमारे घर आइएगा, यह हमारी ख्वाहिश है। अगर आप आ गए मुझे खुशी होती है, अगर आप नहीं आए तो मुझे गुस्सा आता है। यह शहवत के जैल में है, इसको गजब कहते हैं। यह होना चाहिए, यह कुव्वत गजबिया होनी चाहिए इंसान में, अगर कुव्वत गजबिया न हो इंसान इंसान नहीं है। तो आप तीन चीजें आ गई, मुतवज्जा रहिए, कुव्वत अकलिया अकल है, कुव्वत शहवानिया यानी शहवत ख्वाहिशात हैं, तवज्जो सुनिएगा, हजरा जुमला मुश्किल है, और तीसरा है कुव्वते गजबिया। आप फलसफी लोग कहते हैं एक अकल और उसके बाद लज्जतें उसके बाद गजब। अगर अकल अजीजान ग्रामी हद से ज्यादा उड़ने लगी और फिर किसी को किसी अकलमंद की बात नहीं सुनने लगा, बस मैं ही सबसे बड़ा अकलमंद हूं, मैं ही सबसे बड़ा अकलमंद हूं, तो अजय जाने गिरामी उसको तकबुर कहते हैं, उड़ रहा है। और अगर बिल्कुल अकल का इस्तेमाल नहीं किया तो जाहिल है। तो दरमियानी नुक्ता जो होता है, जहां यह अकल इस्तेमाल करना है उसको कहते हैं हिकमत। सलावत भेजिए बर मोहम्मद। जज़ाकअल्लाह। इसको कहते हैं हिकमत, इल्म का सही इस्तेमाल, हिकमत। और अगर शहवत हद से आगे बढ़ गई, यानी हुदूद का ख्याल नहीं रहा, हालांकि शहवत जरूरी है, चाहे शहवत खाने की शहवत हो, मकान बनाने की शहवत हो, अब अगर इसी शहवत को गलत तौर पर तरीके पर इस्तेमाल किया, मुतवज्जा है कि नहीं? तो अज़ीज़ाने गिरामी आप बेहतर जानते हैं उसके क्या कहते हैं, वो क्या है, चौपाई से बदतर है। और अगर बिल्कुल लज्जत का इस्तेमाल नहीं किया, नहीं मुझे कुछ चीज नहीं चाहिए, ना मुझे घर बनाना है, ना मुझे बच्चों को पालना है, ना कुछ करना है, तो आप जानते हैं उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं ये पत्थर है, इसके दिल इसमें अंदर दिल नहीं है। तो इसका दरमियानी नुक्ता, यानी शहवत जो कुव्वत शहवानिया अल्लाह ने इंसान को अता की है, जिस कुव्वत के जरिए ये जिंदगी गुजारता है, मकान बनाता है, तिजारत करता है, बच्चे पैदा करता है, बीवी के साथ उठता बैठता है, घर बसाता है, इस कुव्वत को कुव्वत शहवानिया कहते हैं, जो इसके सही इस्तेमाल को कहते हैं इफ्फत। सलावत भेजिए बर मोहम्मद।
इसके सही इस्तेमाल को, इसका नुक्ता एतदाल दरमियानी नुक्ता जो है ना उसको कहते हैं इफ्फत। और अगर गजब है, हर वक्त इस्तेमाल कर रहा है गजब, बस जो सामने मिला उसे थप्पड़ मारा, जो सामने मिला उसे लड़ाई लड़ने लगा, उसको तहव्वुर कहते हैं। और अगर कुव्वत गजबिया का इस्तेमाल नहीं किया, कोई गाली दे रहा है चुप, कोई मजहब के बारे में बुरा कह रहा है चुप, कोई अली के बारे में बुरा कह रहा है चुप, तो इसका मतलब ये इसके अंदर वो ताकत नहीं है जिसको बुजदिल कहते हैं। तो अजीजाने गिरामी, इस कुव्वत गजबिया के नुक्ते एतदाल और सही इस्तेमाल को कहते हैं शुजाअत। सलावत भेजिए बर मोहम्मद। तो इल्म के सही इस्तेमाल को हिकमत, लज्जत के सही इस्तेमाल को इफ्फत, और गजब के सही इस्तेमाल को शुजाअत। चुनांच इन सब को बराबर इस्तेमाल करना, इसी को कहते हैं अदालत, इसी को अदालत कहते हैं। तो ये चार रुकन हैं अखलाक के। जिस इंसान के अंदर ये चार चीजें पाई जाएंगी, समझिए उसके अंदर बातनी सूरत की तामीर मुकम्मल है, उसके अंदर मुकम्मल अखलाक है। हिकमत हो, इफ्फत हो, शुजाअत हो, अदालत हो। एक सलावत भेजे बर मोहम्मद। अब अंदाजा कीजिए अजीजाने ग्रामी, इसीलिए इस इफ्फत और शुजाअत के लिए अल्लाह अकबर, जब जनाब अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम सलावत भेजे बर मोहम्मद, जनाब अमीरुल मोमिनीन ने इरशाद फरमाया। और इसीलिए परवरदिगार आलम ने पैगंबर इस्लाम को मबऊस किया। क्या फरमाया हमारे पैगंबर ने, इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिमा मकारिमल अखलाक, मुझे मबऊस किया गया है, मुझे भेजा गया है, यानी हम कहते हैं बेअसत पैगंबर काहे के लिए है। फरमाते हैं पैगंबर, तुम क्या जानोगे मुझे किस चीज के लिए मुझे भेजा गया, मुझे भेजा गया है ताकि मैं मकारिम अखलाक की इमारत को मुकम्मल कर लूं, मुझे मकारिम अखलाक के लिए भेजा गया। तो हदीस में फरमाया मुझे मकारिम अखलाक के लिए मबूस किया गया, कुरान ने आवाज दी। पैगंबर किस तरह मकारिम अखलाक की तामीर करते थे, हुवल्लज़ी बअस्स फिल उम्मीन रसूलन मिनहुम यतलु अलैहिम आयाते व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। सलावात भेजे बरमा। अल्हम्दुलिल्लाह, आप अपने मकाम को पहचानिए। अब आपके यहां चार दर्जे आ गए, चार क्लासेस आ गए, क्योंकि पैगंबर आए अखलाक बनाने के लिए। पैगंबर को मबूस किया गया ताकि इंसान इंसान बने। वैन कानू मिन कब्ल लफी ज़लाल मुबीन, अगरचे उससे पहले इंसान खुली हुई गुमराही में था। क्या था, क्या हालत थी इंसान की जब सरवर कायनात मबूस हो गए? तो अज़ीज़ाने गिरामी, तारीख उठा के देखिए, जिंदा बेटियों को दफन करते थे, मुर्दार खाते थे। हलाल में मजा नहीं आता था, हराम में मजा आता था। यशरबून अल कादर, गदला पानी पीते थे। या ईदून अल बनात, बेटियों को जिंदा दफन करते थे। या अबूदून अल असनाम, बुतों की परस्किश करते थे, जिसको कुरान मजीद ने एक जुमले में कहा, वैन कानु मिन कब्ल लफी ज़लाल मुबीन, अगर जिससे पहले खुली हुई गुमराही में थे। तो इनकी इतनी सीरत बिगड़ चुकी कि दरिंदे थे, दरिंदे से बदतर सिवायत थी, बहीमियत थी, शैतानत थी। क्या नहीं था इंसान में जब पैगंबर को मबूस किया गया? मगर जब पैगंबर आए ये सूरत बनाने के लिए ताकि अखलाक बुलंद हो जाए, तो चार काम है पैगंबर का। पहला काम, यतलू अलैहिम आयाते, आयात इलाही की तिलावत करना। दूसरा काम है युअल्लिमुहुम किताब, उनको किताब। दूसरा काम है युज़क्कीहिम, उनको तज़किया करना। तीसरा काम है युअल्लिमुहुम किताब, उनको किताब की तालीम देना। चौथा काम है हिकमत की तालीम देना।
यानी इसका मतलब यह है, अगर ये चार चीजें इंसान में पैदा हो जाएंगी, उसके अंदर अखलाक और मखारे में अखलाक पैदा हो जाता है। सलावात में जबर मोहम्मद वाले। तो ये चार क्लास क्यों है, ये चार क्लास क्यों है, चार काम क्यों है? पहला काम है आयात की तिलावत करना। तो अजीजाने गिरामी बहर हाल इसको बजाय मैं यूं अर्ज करना चाहता हूं आपकी खिदमत में, जब हम मदरसे में जाते हैं ना, स्कूल में जाते हैं, तो पहले बच्चों को उनको पढ़ाया जाता है, यानी वो उनको जो नाम याद कराए जाते हैं, उनके सामने सूरतें पेश की जाती है, जो आप नर्सरी क्लास कहिए या उर्दू में कहिए, अलिफ से अल्लाह बे से बतक ही पढ़ाया जाता है। इसी तरह सरवर कायनात का पहला क्लास ये था, काबे के सामने तिलावते कलाम इलाही, जिसमें काफिर भी थे, जिसमें मुशरिक भी थे, जिसमें कोई भी था, पैगंबर तिलावत करते थे ताकि सुन ले, ताकि सुन ले, ताकि सुन ले। तो अज़ीज़ाने गिरामी पहला काम होता है सुनाना। जब सुन लेते थे सब, अब पैगंबर देखते थे इनमें सब बराबर तो नहीं, सुनने वाले सब हैं, लेकिन इसका असर किस पर हुआ, तो उसको दूसरे क्लास में बिठाते थे, कहते थे तुमने सुन लिया? हाँ हुजूर हमने सुन लिया। फरमाया आप तज़किया वाजिब है, नमाज़ वाजिब है, रोजा वाजिब है, हज वाजिब है, यानी उस क्लास से निकलते थे इस क्लास में आते थे। तो इसीलिए कहा गया, तवज्जो सुनिएगा, कि पहली मंजिल अखलाक की शरीयत पर अमल करना है, वाजिबात पर अमल करना है, जिसको आप शरीयत कहते हैं। एक सलावात भेजें पर मोहम्मद, उसके बाद पैगंबर इस क्लास में देखते थे कि किन में अब सलाहियत है किताब का इल्म हासिल करने की, लिहाजा सबको नहीं इल्मी किताब देते थे, उन्हीं को देते थे जिनके अंदर तज़किया पाते थे, जिनके अंदर सलाहियत देखते थे, तो नबी उनको किताब की तालीम देते थे। मगर जब हिकमत की बात है, हिकमत सबको नहीं, हिमकत उकनों को देखते थे, जो किताब पढ़ के आगे बढ़ जाते थे, जो रमूज को समझते थे। इसीलिए पैगंबर ने फरमाया, अब अगर देखना है कि अखलाक कितना बुलंद है अली अलैहिस्सलाम का, सुनो मेरा काम है किताब की तालीम देना। अना मदीनतुल इल्म व अलियुन बाबहा, मैं इल्म का शहर हूं, अली उसके दरवाजा है। जब इल्म की बात आई, कहा मैं शहर हूं, मगर जब हिकमत की बात आई, कहा अना दारुल हिकमत व अलियुन बाबहा, मैं हिकमत का घर हूं, अली उसके दरवाजा। यानी अब शहर की बात नहीं, नहीं, इल्म की बात शहर और हिकमत की बात घर, मुतवज्जे हूं या आपके नहीं? इसलिए शहर में कोई भी आ सकता है, जो चाहे शहर में आए, मुतवज्जे कि नहीं? घर में वही आ सकता है जो अपना घर वाला होगा, हाँ? और जो घर में आएगा वो शहर में आ चुका है, लेकिन जो शहर में दाखिल हुआ ये नहीं कि जरूर घर में पहुंचा होगा। बस अजीजान इग्रामी इसीलिए फरमाया, चाहे इल्म लेना हो उसका दरवाजा अली है, चाहे हिकमत हासिल करना हो उसका दरवाजा अली है। एक सलावात भेजे बर मोहम्मद। बस अजीजान इग्रामी जुमले अर्ज किए, हमारे अंदर ये चार जरूरी चीजें हैं, हिकमत भी होनी चाहिए, अल्लाह अकबर, हिकमत भी होनी चाहिए, हिकमत के बगैर अखलाक नहीं, शुजात भी होनी चाहिए, इफ़त भी होनी चाहिए, अदालत भी होनी चाहिए, मगर पहली मंजिल पर अकल, यही राज है। अब हमारी बात ये सूरतें बन रही है, जब खल्लाक कायनात परवरदिगार आलम ने हजरत आदम के पुतले को बनाया, पुतला मुकम्मल हुआ, हाथ मुकम्मल, पैर मुकम्मल, आंखें मुकम्मल, सर मुकम्मल, बदन मुकम्मल, अब हजरत आदम को बिठा ला और उसके अंदर रूह फूंक दी। जब रूह फूंक दी तो अब आदम को इख्तियार दिया गया कि देखो खुल्क क्या है, बातनी सूरत क्या है,
छह सूरतें आदम के पास आ गई मुबारकबादी के लिए। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद वाले। छह सूरतें आदम के पास आ गई, तीन नूरानी, नूर ही नूर है, चमकदार, आसमान से ज्यादा, सूरज से ज्यादा रोशन, ये तीन सूरतें बैठ गई आदम के दाईं तरफ। और तीन सूरतें बहुत काली, कलोटी, जुल्मानी, अंधेरी, ये बैठ गई आदम के बाईं तरफ। आप जनाब आदम की खिदमत में मुबारकबादी के लिए आई हैं कि अल्लाह ने आपको अपना खलीफा बनाया, अल्लाह ने आपको मस्जिद मलाइका बनाया। तो जनाब आदम एक सूरत की तरफ मुड़ गए, सलाम किया उस सूरत ने, जनाब आदम ने जवाब सलाम दिया। उसके बाद जनाब आदम ने पूछा, मसमुख तेरा नाम क्या है? उस सूरत ने जो नूरानी सूरत थी उसने आवाज दी, हुजूर अनल आकल, मुझे अकल कहते हैं। तो जनाब आदम ने पूछा, आप कहां रहते हैं, आपकी जगह कहां, वतन कहां, मकान कहां? फरमाया, अनाफ दिमाग, मैं दिमाग में रहती हूं उस नूरानी सूरत में। यानी जाहिरी हमारा दिमाग यही है जिसको आप भेजा कहते हैं, जिसको आप मगज कहते हैं, लेकिन बातनी सूरत का दिमाग अकल है। उसके बाद दूसरी सूरत की तरफ मुड़ गए, पूछा, बताइए आपका नाम क्या है? का हुजूर अनल हया, मुझे हया कहते हैं, मुझे शर्म कहते हैं, शर्म और हया। कहा, अच्छा आप कहां रहती हैं, कहां आपका मकान है? उसने अर्ज किया, अना फिल ऐन, हुजूर मैं आंख में रहती हूं। कहा, वहां तो आंख में? कहा, हम मुबारक हो, बड़ी नूरानी है आप सूरत, बैठ जाइए। बैठ गई है दूसरी सूरत। तीसरी सूरत ने सवाल किया, सलाम किया, अस्सलाम वालेकुम या सफी अल्लाह। जनाब आदम ने जवाब सलाम दिया, कहा, क्या नाम है आपका, बड़ी नूरानी है आप? कहा, हुजूर अनल मोहब्बा व शफ़क़ा, मुझे मोहब्बत कहते हैं, मुझे शफ़क़त कहते हैं, मुझे रहमत कहते हैं। कहते हैं, आप कह रहते हैं? कहा, अना फिल कल्ब, मैं इंसान के दिल में रहती हूं। यानी मेरा मकाम क्या है? दिल। आपने अंदाजा किया बातनी सूरत इंसान की, बातनी दिमाग अकल है, बातनी आंखें हया है, बातनी दिल रहमत है, शफकत है, मोहब्बत है। उसके बाद जनाब आदम बाएं सूरतों की तरफ मुड़ गए, जो बाएं तरफ थी जुल्मानी सूरतें, अंधेरी सूरतें, इनमें से एक ने सलाम किया। जनाब आदम ने जवाब सलाम दिया, अरे आप तो देख के डर लगता है, आप कौन हैं? कहा, हुजूर अनल किब्र, मुझे तकब्बुर कहते हैं, मुझे घमंड कहते हैं, खुद पसंद। कहा, आप कहां रहते हैं? कहा, अनाफ दिमाग, मैं इंसान के दिमाग में रहती हूं। कहा, वहां तो अकल है। कहा, हुजूर जब मैं तशरीफ लाती हूं अकल खुद ब खुद रुखसत हो जाती है। जहां तकब्बुर आ गया, जहां घमंड आ गया, वहां अकल रुखसत हो गई। अब दूसरी सूरत की तरफ मुड़ गए, कहा, बताइए साहब, आपको भी बड़ा सुलमानी है, अंधेरा है, नजर आ रहा है, आपका नाम? का अनल हिर्स, मुझे लालिश कहते हैं, मुझे तमा कहते हैं, मुझे हिर्स कहते हैं, हर चीज बस मेरी, बस मेरी। कहा, आपका आप मकान कहाँ है? कहा, हुजूर मैं आंख में रहती हूं। कहा, वहां तो हया है। कहा, हुजूर जब लालच आती है फिर आंखों में कोई शर्म हया नहीं रहती, फिर हया भी रुखसत हो जाती है, आंखें अंधी हो जाती हैं। अब उसके बाद तीसरी सूरत की तरफ मुड़ गए, क्या बताइए आपका नाम क्या है, आपसे आपको देखकर ज्यादा डर लगता है। कहा, हुजूर अनल हसद, मुझे हसद कहते हैं, जलन। कहा, आप कह रहे थे? कहा, मैं दिल में, इंसान के दिल में, फिलकाल। कहा, वहां तो मोहब्बत है, शफकत है, रहमत है। कहा, हुजूर जब हसद और जलन आती है, जलन आती है, तो न मोहब्बत दिल में रहती है, न शफकत रहती है, न रहमत रहती है। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद। तो यही बातनी सूरतें हैं, मगर तकब्बुर को हमको भगाना है,
तकबर आपके से दूर कीजिए। सबसे बड़ा तकबर क्या है? दो जुमले अर्ज करना चाहता हूं, तफसील में नहीं जाऊंगा। सबसे बड़ा तकबर क्या है, घमंड क्या है? इरशाद होता है, वकाल रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम, तुम्हारे रब ने कहा मुझे दुआ करो, मुझे पुकारो, मैं जवाब दूंगा। इन्नल्लज़ीन यस्तकबिरून अन इबादती, जो मेरी इबादत से तकबुर करते हैं, घमंड करते हैं, सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन, उनको जल्द अज जल्द जहन्नम में जिल्लत और रुसवाई के साथ दाखिल किया जाएगा। तो ये घमंड क्या है? असली इबादत की रूह से भागना। रूह का रूह की इबादत क्या है? दुआ। कुरान कहता है अगर आपको तकब्बुर खत्म करना है तो दुआ कीजिए, और जो दुआ नहीं करता है समझिए सबसे ज्यादा तकब्बुर उसमें है, सबसे ज्यादा घमंड है। ये शैतानत है कि आप अपने को सबसे ऊंचा समझना, मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं। मगर यहां एक मसला है जिजाने के नाम, तवज्जो सुनिएगा। कुरान कहता है उदउनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझे दुआ करो, मैं कबूल करो। हमारे जवान क्या कहते हैं? जवान कहते हैं अरे हमने दुआ की, हमारी दुआ कबूल नहीं होती है। कुरान कहता है मैं कबूल करूंगा, ये मांगा, अरे मुलाजमत नहीं मिल रही है, तवज्जो सुनिएगा, कारोबार में बरकत नहीं है, अरे दुकान में बरकत नहीं, हमने बहुत मांगा मिला नहीं, अब क्या फायदा दुआ करने से। माफ कीजिएगा, ये दो चीजें हैं, एक है मांगना, एक है दुआ करना। अरबी में मांगने को सवाल कहते हैं, इसीलिए अल्लाह ने आवाज दी वस अल्लाह मिन फजले, अल्लाह से मांगो, फजले खुदा मांगो, माल मांगो, दौलत मांगो, मुलाजमत मांगो, दुकान में बरकत मांगो। तवज्जो सुनिएगा, मांगते रहो, मांगो, मगर इसके लिए लफ्ज़ है सवाल, वस अल्लाह मिन फजले, अल्लाह से सवाल करो, अल्लाह से मांगो। दुआ करने के माने मांगना नहीं है, जो आप समझते हैं कि मैंने मांगा तो दुआ नहीं, दुआ की कबूल है। अरबी में दुआ कहते हैं पुकारने को, तो कुरान कहता है उदउनी मुझे पुकारो, मांगो अलग, मुझे पुकारो उसी तरह जिस तरह कोई बच्चा अपने बाबा को पुकारता है, बाबा हां बेटा, डैडी हां बेटा, पापा हां बेटा, न जाने कैसे कैसे अल्फाज से पुकारता है, तो बाप क्या कहता है? हां बेटा, हां बेटा, जवाब देता है कि नहीं? इसका यह मतलब नहीं कि बच्चा जो मांगे बाप देगा, नहीं तो वजह फरमाया आपने। अब बच्चा चाकू मांगेगा तो बाप देगा? अब बच्चा जहर मांगेगा बाप देगा? नहीं देगा। मांगने का सवाल अलग है मगर जवाब तो देता है ना। तो अल्लाह ने आवाज दी इसी तरह मुझे पुकारो, को पुकारो, कहो या अल्लाह, मैं कहूंगा अब्दी मेरे बंदे, एक सलावात भेजे पर मोहम्मद। दुआ के माने मांगना नहीं है, दुआ के मांगने उसको पुकारना। पुकारिए पुकारिए, फलसफे दुआ आज नहीं अर्ज करना है, मगर एक मंजिल आ ही गई, इसको अर्ज करता चलो, शायद कि मेरे बच्चों के काम आ जाए। सलावात भेजिए बर मोहम्मद। देखिए कभी इंसान दुआ करता है, मांगता है, फिर जब दुआ कबूल नहीं होती गुस्सा आ जाता है, ऐसा क्यों नहीं होता, ऐसा क्यों नहीं होता। या कभी कभी इंसान को दो मसले सामने आते हैं, इंसान कहते हैं अरे उससे बेहतर ये है। तवज्जो सुनिएगा, इंसान की जुबान में असर है, क्यों? ये खलीफे खुदा है, ये जानिशीन परवरदिगार है, आप जो जुबान से कहेंगे वो होकर रहेगा। तवज्जो से सुनिएगा, बड़ी अहम बात अर्ज कर रहा हूं जवानों के लिए। चनाचा आप देखते हैं मासूम पैगंबर हजरत यूसुफ आला नबीना वालेसलाम मासूम है। हाँ, तरक्यावला की बात अलग है, मगर हमारे यहाँ अकीदा है शियों के यहाँ कि हर नबी मासूम है, गुनाह नहीं हो सकता। तो जनाब यूसुफ जिंदान में चले गए, जब जनाब यूसुफ जिंदान में कैद खाने में न जाने कितने दिन रोते रहे, कोई रोते रहे, आखिर थक गए, कहा परवरदिगार बिमज़स्ता का तू,
परवरदिगार मैंने कौन सा गुनाह किया, तूने मुझे जिंदान में रख दिया, तूने मुझे कैद खाने में रख दिया, तूने मुझे जेल में डाल दिया। परवरदिगार मैंने कौन सा ऐसा गुनाह किया जेल में डाल दिया तूने। कहा यूसुफ मैंने कहां तुमको जेल में डाल दिया, तुमने खुद ही कैद खाना मांगा था। नहीं समझ, मेरे बच्चे मुतवज्जा नहीं हुए, तुमने खुद ही कैद खाना मांगा था। अरे कब? कहा सुनो, जब तुमको मिस्र की औरतों ने घेर लिया और जनाब जुलेखा ने उनके हाथों में एक मेवा और एक छुरी दे दी, उन्होंने अपने हाथ काट दिए, उन औरतों ने आपको घेर लिया, आपने क्या कह दिया यूसुफ? क्या तुमने नहीं कहा उस वक्त रब सिजनु अहब इलैया मिम्मा यदउननी, ऐ परवरदिगार जिस मुसीबत में ये औरतें मुझे फंसा रही हैं उससे बेहतर है मेरे लिए कैद खाना, यानी इनके मुल्क मकर से मुझे बचा ले, कैद खाने में डाल दे। अल्लाह ने आवाज दी, क्या मुझे बड़ा शौक था तुमको कैद माने में रखने का, क्या मुझे बड़ा मजा आ रहा है? अरे तुमने खुद ही मांगा। हल्ला कुलता, क्यों नहीं उस वक्त तुमने कहा जब तुम्हें मुसीबत आ गई थी और तुमने घेर लिया था, क्यों नहीं कहा परवरदिगार मुझे दुनिया में भी मुसीबतों से बचा ले, आखिरत में भी मुसीबतों से बचा ले। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद। मैं तुझे आफियत अता करता, मैं तुझे बचाता, मगर हम भी कभी कभी ऐसी दुआएं करते हैं, तवज्जो सुनिएगा। लिहाजा परवरदिगार आलम ने फरमाया यूसुफ इंसान जो कहता है वो होकर रहेगा। याद रखिए, इंसान जो कहेगा जुबान से दुआ करेगा वो होकर रहेगा। इसीलिए मेरी गुजारिश है, इससे पहले भी अर्ज कर चुका हूं, खासकर बुजुर्गों की खदमत में, माओं की खदमत में गुजारिश करता हूं कि जब बच्चा गलती करे बद्दुआ न दीजिए, बद्दुआ न दीजिए, तवज्जो कीजिए, क्योंकि कभी कभी बच्चे को गलती हो जाती, हो जाती है, बच्चा बच्चा है भाई, कौन है मासूम। लेकिन मां क्या कहती है, जा तेरा पैर टूट जाए, जा तेरा हाथ टूट जाए, जा तेरा ये हो जाए। फिर जब जवानी में उसका पैर टूटता है वही मां रोती है, अरे बेटे तुझे क्या हुआ? अरे आप ही ने तो दुआ की थी, आप ही ने तो दुआ की थी, फर्क यह कि आपने उसके बचपने में दुआ की, अब वो पूरी हो गई। लिहाजा जो आप दुआ करते हैं दुआ कभी रद्द नहीं होती, कभी नहीं। लिहाजा अगर बच्चे ने गलती की, भाई ने गलती की, किसी ने गलती की, हाथ उठाइए कहिए परवरदिगार ये मेरा बच्चा है, ये मेरा बेटा है, मैंने इसको परवरिश की, परवरदिगार इसको सीधे रास्ते पर लगा दे। दुआई बद न कीजिए, बद दुआ न दीजिए। अगर बच्चे ने खिलाफ शरीयत कोई काम किया, आपको गुस्सा आ गया, कहिए परवरदिगार इसकी हिदायत फरमा। अरे ये न कहिए कि तुझे ये हो गया, ये हो जाए, ये हो जाए, इसलिए दुआ कबूल हो जाती है। बस अज़ीज़ाने गिरामी, यही दुआ इंसान को बड़े अखलाक पर पहुंचाती है। बेहतरीन अखलाक क्या है, अजीम अखलाक क्या है, एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद। अजीम अखलाक क्या, आज तफसील नहीं अर्ज करूंगा, मगर बुजुर्गों इस जुमले को सुन लेना, बड़े गौर से सुन लेना, बड़े गौर से सुन लेना। अज़ीज़ाने गिरामी में आपका शुक्र गुजार हूं, यकीनन मुझे बहरहाल सलाहियत नहीं है, मुझे इल्म नहीं है, लेकिन मैं आपके सामने लबकुशाई कर रहा हूं। बेहतरीन अखलाक अगर आप अपनाना चाहते हैं, उसकी बुनियाद एक जुमले में हमारे मासूम ने फरमाई, हमारे मासूम ने एक जुमले में कहा, अगर आप बा अखलाक बनना चाहते हैं, अखलाक की बुलंदियों तक पहुंचना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या है, भी मैंने अर्ज किया, दूसरे के लिए दुआ कीजिए। इसीलिए फरमाए इर्ज़ल गैरक मा तर्ज़ा लिनफ्सिक, दूसरे के लिए उसी चीज को पसंद कीजिए जो अपने लिए आप पसंद करते हैं, दूसरे के लिए वही चीज पसंद कीजिए जो अपने लिए आप चाहते हैं कि आपको सब सलाम करें, तो दूसरे के लिए पसंद कीजिए उसको सलाम करें। आप चाहते हैं कि दूसरे आपका एहतराम करें,
आप दूसरे की एहतराम कीजिए। आप चाहते हैं दूसरे आपकी इज्जत करें, आप दूसरे की इज्जत कीजिए। जो अपने लिए पसंद करते हैं वो अब इस मंजिल पर मैं आपसे बहरहाल मिसाल देता हूं। बहरहाल हमारे बचपन में हमने देखा था, आप तो कम ही देखते हैं, जब मैं बस में सवार होते थे तो वजह ये नहीं तो हर इंसान चाहता है मुझे सीट मिल जाए, मुझे सीट मिल जाए, यानी हर एक इंसान चाहता है कि मुझे जगह मिल जाए बैठने की। तो अखलाक ये है कि आप देखिए आपसे ज्यादा कोई मुस्तहक तो नहीं, उसके लिए सीट छोड़ दीजिए। जो अपने लिए आप पसंद करते हैं दूसरे के लिए, वक रहले गैरत मौतक रहले नफसत, दूसरे के लिए वही नापसंद कीजिए जो अपने लिए नापसंद करते हैं। देखिए अगर इस कानून पर अमल हो जाए क्या कहीं बुराई रहेगी? आप क्या पसंद करते हैं, कोई आपकी कीमत करे नहीं तो दूसरे के लिए नापसंद कीजिए। क्या आप चाहते हैं कोई आपसे झूठ बोले, दूसरे से झूठ ना बोलिए। क्या आप चाहते हैं कोई आपको धोखा दे दे, नहीं तो आप दूसरे को धोखा ना दे दीजिए। बस अजीजाने गिरामी, जो अपने लिए पसंद कीजिए वो दूसरों के लिए पसंद कीजिए, जो अपने लिए नापसंद कीजिए वो दूसरों के लिए नापसंद कीजिए। ये अखलाक की बुनियाद है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आपने चंद कलिमा सुन लिए, आप इस पर अमल करते हैं, इसीलिए मैं कर अर्ज किया। इसके लिए बेहतरीन है सूरत बनाने के लिए कोई मॉडल सामने हो, उसके देखकर हमको सूरत बनाना है, इंशाल्लाह वो सूरतें बनाएं। उसी को कहते हैं शबाहत पैदा करना। जो मैं अर्ज किया इससे पहले भी मैं इसमें अभी तफसील में नहीं गया, शबाहत कैसी होती है, शबाहत का हिसाब क्या फायदा, मगर बहरहाल आप खुशनसीब हैं, वल्लाह आप खुशनसीब हैं, इसलिए आप इन मजालिस में उनके साथ शबाहत पैदा करते हैं जिनका अखलाक इतना बुलंद था, इनका अखलाक बुलंद था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, क्या कहना अहले बैत के अखलाक का। लिहाजा मजलिस में आकर आप उन्हीं का शबीह बनके, इमाम सज्जाद की शबीह बनके रोते हैं, हर वक्त रोते रहते हैं, हर वक्त मातम करते रहते हैं, ये शबाहत है, इसको मामूली न समझिए वल्लाह। इसीलिए कहा मैं आलिम तो नहीं मगर आलिम को दोष रखता हूं, मैं सालिह तो नहीं मगर सालिहन को दोष रखता हूं। आप अल्हम्दुलिल्लाह ऐमे अहले बैत को दोष रखते हैं। हां आइए आज सैयदु साजिदीन के साथ शबाहत पैदा की जाए, आज सैयदु साजिदीन के साथ बाजार शाम में चलकर जरा ज़ियारत का एक फिक्रा पढ़ा जाए। जब सैयदु साजिदीन से पूछा गया मौला सबसे ज्यादा मुसीबतें कहां पड़ गई, करबला नहीं का फरमाया अश्शाम अश्शाम अश्शाम, कब? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, कितनी सख्त मुसीबत थी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के लिए। जब दरबार यजीद में इमाम ज़ैनुल आबिदीन खड़े हैं, जैनब सर बरहना है, कोई चादर नहीं, कोई पर्दा नहीं, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, आज़ादारो आज़ादारो जनाब ज़ैनब कहाँ पर उस जालिम के सामने खड़ी है, अल्लाह अकबर। और कभी दाएं देख रही हैं, कभी बाएं देख रही हैं, कोई नजर न आया, कोई नजर न आया। जनाब ज़ैनब को अपना बचपना याद आ गया, अपना बचपना याद आ गया। कब? जब जनाब ज़ैनब उस दरवाजे को देख रही थी जिस दरवाजे से अली भी गए थे, जहरा भी गई थी, अली को रस्सी डाल के ले गए थे, जहरा पीछे पीछे चली गई थी, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। जब जनाब जहरा पलट के आ गई तो इमाम हसन ने सवाल किया था, अम्मा आप जानती थी या आपकी बात सुनेंगे नहीं, आप वहां क्यों गई? मगर कोई जवाब नहीं दिया। इमाम हुसैन ने दामन पकड़ा, अम्मा आप जानती थी कि आपसे गवाह मांगेंगे, आप गवाह कहां से लाती, कहां से आप शाहिद लाती? लेकिन कोई जवाब न दिया। लेकिन जब आगे बढ़ गई तो ज़ैनब ने दामन थामा, अम्मा एक सवाल मैं भी करना चाहती हूँ, अम्मा ये बताइए कितनी देर दरबार में खड़ा रहना पड़ा,
कितनी देर दरबार में खड़ा रहना पड़ा। अरे शहजादी ने सर पकड़ा, जमीन पर बैठ गई, दस्ते मुबारक ज़ैनब के नन्हे नन्हे पैरों पर रखा। अरे बेटी तुम ना पूछो, बेटी तुम ना पूछो, हसन सवाल करें तो मैं जवाब दूंगी, हुसैन सवाल करें तो जवाब दूंगी, मगर तुम सवाल ना करो। कहा अम्मा क्यों? कहा बेटी मैं थोड़ी देर दरबार में खड़ी थी मगर तुम थक जाओगी। करबला से कूफा, कूफा से शाम। अरे बेटी वो सफर कितना खतरनाक सफर होगा, कितना मुश्किल सफर होगा, लिहाजा पैरों को सहलाती रही। बेटी कांटे भी होंगे, पत्थर भी होंगे, पथरेले भी होंगे, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अजादारो वही वक्त जनाब ज़ैनब को याद आ गया जब दरबारी यज़ीद में पहुंच गई, बस एक मतलब मदीने का रुकिया, अम्मा कब्र से निकल जाइए, जो आपने फरमाया था वो सच होकर रह गया। मैं करबला से कूफा आ गई, कूफे से मैं शाम आ गई, मगर अम्मा अब मैं दरबार में खड़ी हूं। अब मेरा एक सवाल और है अम्मा, अम्मा ये बताइए जब आप दरबार में खड़ी थी किसी भाई का सर तो सामने न था? किसी भाई का सर तो सामने न था। अम्मा आइए देखिए मेरे सामने कितने सर है। अरे अकबर का सर है, कासिम का सर है, अली अकबर, हुसैन का सर। अम्मा ये बताइए जब आप दरबार में खड़ी थी कोई भतीजी तो साथ न थी? अरे मेरी सकीना जो अपने बाबा को याद करके रोती है। अम्मा ये बताइए जब आप दरबार में थी कोई बीमार तो आपके साथ न था? अरे मेरे साथ सैयद साजिदीन बीमार भतीजा, जिसको जालिम कोड़े मारते हैं, जिसको जालिम रुलाते हैं। और सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दुल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि या अबना रसूलुल्लाह, वा शहीदा वा मज़लूमा वा गरीबा, या लैतना कुन्ना माकुम फनफूज माकुम फौजन अज़ीमा। परवरदिगार तुझे वास्ता है ज़ैनब के रोने का, सैयदुस साजिदीन रोने का, हमारे इस रोने को कबूल फरमा, हमारी इस मजलिस को कबूल फरमा। परवरदिगार हमारे दीन और दुनिया को आबाद फरमा, हमारे दिलों को मोहब्बत अहले बैत से आबाद फरमा। परवरदिगार मुसलमानों को जालिमीन के चंगुल से आजाद फरमा, तमाम मोमिन मोमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात की हिफाजत फरमा, आयात इज़ाम मराज किराम उलमाए आलाम के साये को तादेर बाकी रखना। परवरदिगार जो ज़ियारत पर जा चुके हैं उनकी ज़ियारत को कबूल फरमा, उनके जान माल इज़्ज़त व आबरू नामूस की हिफाजत फरमा। जो जाने वाले हैं परवरदिगार उनको उनके उनके सफ़र को सफ़र महमूद करार दे देना। परवरदिगार बीमारों को शफाई कुल्ली इनायत फरमा, हमारे इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा, हमें उनके अंसार में शामिल फरमा। बेहक वाह हुसैना वाह हुसैना।